हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में, जो कि खांसी का सबसे बढ़िया सिरप है। खांसी हो, जुकाम हो, हल्का फुल्का गले में कफ हो, इन सब में यूज़ कर सकते हैं। और हम इसकी बात करेंगे, इसे और किस किस में यूज़ कर सकते हैं और क्या प्राइस है और कैसे यूज़ करना और क्या साइड इफ़ेक्ट है और क्या प्राइस है इसकी, इन सभी के बारे में अब बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। यह है कोरेक्स सिरप डीएक्स। ये प्लाइजर कंपनी की है, लिमिटेड। और इसकी प्राइस की बात करें तो दोस्तों 132.41 रुपये। और इसकी प्राइस समय के अनुसार बदलती रहती है, जो कि ये 100 ml के पैक में है। और ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर मिल जाएगा अवेलेबल आसानी से। चलिए हम बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट की। डेक्स्ट्रोमिथेनफेन, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनामाइन। कोरेक्स डीएक्स बहुत ही शानदार सिरप है, जो कि खांसी को बड़ी आसानी से राहत देता है। और ये सिरप देखिए दोस्तों, एल्कोहल और कोडिन फ्री है। चलिए हम बात करते हैं इसको किन किन यूज़ में कर सकते हैं, इसका किन किन प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, सूखी खांसी हो उसमें इसका यूज़ कर सकते हैं। नंबर सेकंड, जैसे गले में दर्द हो, गले में खराश हो, उन सभी में पीने के बाद में आसानी से राहत मिल जाएगा। इन सभी में यूज़ कर सकते हैं। और जैसे कि सर्दी, खांसी, जुकाम हो, इन सभी में भी इसे ले सकते हैं। आसानी से ये राहत देती है। इसका नाम बहुत अच्छा चलता है, कोरेक्स डीएक्स सिरप। और नाक बंद, इन सभी में इसका एलर्जी, इन सभी में इसका यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा है। और जैसा कि दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इसे कैसे लेना होता है। जैसे कि 2.5 साल से छोटे बच्चे 1 ml से पहले ले सकते हैं। 2 साल से 6 साल के बीच के 1.25 ml दिन में 4 बार यूज़ कर सकते हैं।